अवधूत चिंतन श्री गुरुदेव दत्त। श्री स्वामी समर्थ महाराज की जय। स्वामी भक्त हो, नमस्कार। स्वामी स्वरूप परमपूज्य सद्गुरू श्री लाटकर काकांच्या संचार अवस्थेत प्रस्तुत श्री स्वामी चरित्र तत्व रहस्य हे वैशिष्ट्यपूर्ण आहे। आपल्याला प्रत्यक्ष स्वामी समर्थांच्या मुखातूनच हे ऐकायला मिळत आहे, हे आपले अहोभाग्यच आहे। श्रद्धावान स्वामी भक्तांनी याचा अवश्य लाभ घ्यावा। धन्यवाद। श्री स्वामी समर्थ। जय जय स्वामी समर्थ। शिवशंकर शंभो। प्रस्तुत प्रति गुरुवार स्वामी चरित्र पर प्रबोधन चल रहे। आज के दिन में स्वामी की परिक्रमा समग्र ब्रह्मांड में होती है। विशेष स्थान जहां बड़े प्रेम भाव भक्ति भाव से सद्गुरु का स्तवन किया जाता है, प्रार्थना की जाती है। उस स्थान पर हमारी परिक्रमा अवश्य होती है, जान जाओ। देखो हम भवश्याम में होते हुए अनंत स्थान एक समय ही दर्शन देते हुए समग्र भक्तों का उद्धरण करते हैं। जैसे हमारा चरित्र रहा, गत प्रबोधन केदारनाथ स्थान स्वामी का वास्तव्य अनेक लीला से परिपूर्ण था। अनेक भक्तों का उद्धार, अनेक योगी पुरुषों योग के निर्देश करते हुए अनुग्रह किया था। अनेक ज्ञानी पुरुष का अहंकार नष्ट किया था। अनेक भक्तों दिव्य दर्शन शिव शंभो के रूप में दिया था। अनेक जीवों का उद्धार किया था। केवल मनुष्य ही नहीं, जलचर वंचर समग्र प्राणी पंछी स्वामी के भक्त थे। पूर्व जन्म संस्कार के कारण स्वामी चरणों पर आते थे। वे समग्र तृप्त हुए थे। केदारनाथ ग्राम की परिक्रमा होती थी दिन प्रतिदिन। तपस्वी योगी पुरुष, यात्री तथा स्थानिक ग्रामस्थ तथा केदारनाथ के उपाध्याय सोमनाथ समग्र भक्ति तथा ज्ञान से परिपूर्ण हो रहे थे। शिव तत्व के बारे में प्रबोधन चल रहे थे। विशेष
सोमवार तथा गुरुवार दोनों तिथि को सुनिश्चित मास विशेष प्रसंग को सुनिश्चित करते हुए प्रबोधन कार्य चल रहा था। इस कार्य के समय स्वामी सदगुरु के रूप में त्रिगुणात्मक त्रैमूर्ति के रूप में दर्शन देते थे। आत्मलिंग शिव शंभो शिव स्वरूप विशेष दर्शन प्राप्त होता था। कारण शिव हे आदिनाथ आदिगुरु, गुरु तत्व से परिपूर्ण त्रिमूर्ति में गुरु तत्व की प्रस्थापना शिव तत्व के कारण आविष्कृत हो रही थी। इसके कारण स्वामी स्वयं शिव शंभो आदिनाथ आदिगुरु के रूप में अनेकों प्रसंग दर्शन देते थे। इसी प्रसंग में एक समय प्रातः ब्रह्म मुहूर्त पर गौरी कुंड स्थान परिक्रमा करते हुए स्वामी ने मंगल स्नान किया। तत्पश्चात कोई गिने चुने शिष्य भक्तगण स्वामी सेवा के प्रयोजनार्थ स्थान पर आए थे। प्रसंग में स्वामी ने अनेकों दर्शन दिए। विशेष नित्य स्वामी दर्शन सदगुरु के रूप में, त्रिगुण के रूप में, दत्तात्रेय के रूप तथा शिव शंभु के रूप में होता था। शुक्रवार का दिन था। प्रातः ब्रह्म मुहूर्त का समय था। शिव शंभु की आराधना करने वाले भक्तगण स्वामी चरणों पर समग्र समर्पण भाव से, सेवा भाव से समर्पित हुए थे। स्नान के पश्चात स्वामी चरणों की पूजन करने का प्रभात था। किंतु उस विशेष दिन में जब गौरीकुंड में संपूर्ण स्नान के पश्चात स्वामी ने दिव्य शक्ति स्वरूप दर्शन दिया था। दर्शन बड़ा दिव्य था, बड़ा भव्य था। नित्य दर्शन से भिन्न था। प्रत्यक्ष आदि माता स्वामी के रूप में प्रकट हुई थी। सदगुरु का एक अनोखा दर्शन, दिव्य दर्शन माता के रूप में। समग्र भक्त बड़े अचंभे विस्मय से चकित हो रहे थे। जो सदगुरु है
वही माता स्वरूप में दर्शन दे रहे। दिव्य दर्शन की प्रतीति बड़ी दुर्लभ थी बाबा। स्वामी ब्रह्मा विष्णु महेश्वर स्वरूप, गुरुत्व भाव से शिव शंभो के स्वरूप तथा वात्सल्य रूप से माता के दिव्य दर्शन से ओतप्रोत इस आविष्कार से सारे भक्तगण सद्गुरु के सभी केवल गुरु भाव ही नहीं तथा माता पुत्र के भाव से सम्मुख आए। ये दर्शन बड़ा दिव्य भव्य था रे बाबा। जैसे स्वामी शांत हुए वैसे अपना मूल स्वरूप धारण करते हुए भक्तगण को आशीर्वचन देने लगे। सद्गुरु का मूल रूप आदि माता है, जान जाओ। सद्गुरु वात्सल्य भाव से ओतप्रोत परिपूर्ण होते हैं। सद्गुरु अपने भक्तगणों, अपने शिष्यगणों प्रेम वात्सल्य से आशीर्वचन देते हैं। इसके कारण ब्रह्मा विष्णु महेश्वर का दर्शन वात्सल्य से ओतप्रोत होता है। जाने जाओ, सद्गुरु माता होती है, अपने बेटों का रक्षण करने के लिए अखंड अविरत जागृत होती है। इस प्रकार से कमलकुंड का स्नान एक विशेष प्रतीति प्राप्त करने वाला था। तत्पश्चात चरण पूजा के पश्चात स्वामी उत्तर पूर्व दिशा में बड़े वेग प्रवेग से चल रहे थे। एक स्थान जिसे सोमप्रयाग नाम से जाना जाता है, जिस स्थान शिव तथा शक्ति का मिलन हुआ था, जिस स्थान शिव तथा पार्वती का विवाह प्रसंग था, उस स्थान स्वामी ने अपना स्थान सुनिश्चित किया। भक्तगण गिने चुने भक्त वेग प्रवेग से स्वामी के साथ स्थान पर आ पहुंचे थे बाबा। तब सद्गुरु का प्रबोधन भक्तों के लिए बड़ा विशेष था। जान जाओ, स्वामी कहते हैं, मैं माता, मैं पिता, मैं बंधु, मैं सखा, मैं सद्गुरु, जिसकी प्रतीति परिपूर्णता से प्रदान करने के प्रयोजन से सोमप्रयाग के स्थान पर सद्गुरु स्वामी स्थानापन्न हो चुके थे बाबा।
जिस स्थान जो प्रबोधन हुआ विशिष्ट था। शिव शक्ति के विशेष आविष्कार के बारे में स्वामी ने विस्तार से प्रबोधन किया था। परब्रह्म परमेश्वर का सर्वप्रथम आविष्कार परम शिव, जो स्वयं ही स्वयं में स्पंदन रूप में शांत प्रशांत सम्यक साम्य स्थिति में स्थित है। जिसके अध्यात्म ऊर्जा शांत स्थिति है, जिसके अध्यात्म शिव तथा शक्ति है, जान जाओ शिव है परब्रह्म परमेश्वर का शांत आविष्कार शक्ति ऊर्जा से ओतप्रोत ब्रह्मांड का सृजन जिस तत्व से हुआ विश्व का आविष्कार शक्ति रूप है। सोमप्रयाग ये शक्ति का स्थान है, जान जाओ। इस स्थान में शिव शंभु शक्ति के रूप में है। इस शक्ति का अनुष्ठान के बारे में विस्तार से प्रबोधन करने के प्रयोजन से स्वामी ने भक्तों समर्पित किया था। शब्द तत्व पर विस्तार से प्रबोधन किया, जिसके कारण भक्तों के अणरेणु एक विशेष ऊर्जा, एक विशेष शक्ति का जागरण हुआ था। जिसके कारण योग साधना से सारे भक्त सिद्ध हुए थे। सद्गुरु कृपा वचन के प्रभाव से शक्ति का संचलन हो रहा था। यही सोमप्रयाग, जिसके प्रयोजन से स्वामी की दिशा मानस सरोवर की दिशा भी हो रही थी, जिनमें स्वामी के साथ गिने चुने 4 भक्त थे। इस स्थान लगभग 3 मास स्वामी ने योग साधना का अनुष्ठान भक्तों के माध्यम से प्रस्तावित किया था, जिसमें अष्ट सिद्धि प्राप्त हुई थी, जिसके माध्यम से चारों भक्त सद्गुरु के साथ मानस सरोवर की दिशा में प्रस्थान करने वाले थे। इस वार्ता केदारनाथ ग्राम में जब चारों तरफ फैली हुई, तब सारे भक्त स्वामी के सम्मुख आके प्रार्थना करने लगे। स्वामी स्थान, स्वामी कृपा, स्वामी चरण सेवा से विन्मुख हो जाएंगे। तत्पश्चात स्वामी ने चरण चिन्ह पादुका प्रदान किए तथा कहने लगे, जहाँ जहाँ
शिव का स्थान है, वहां स्वामी का भ्रमण अवश्य होगा। किंतु केदारनाथ स्वामी का अत्यंत प्रिय स्थान है, जहां पे दिव्य ज्योतिर्लिंग चारों युग में बड़ा ही प्रसिद्ध था। द्वापर में पांडवों ने इस लिंग पर भव्य मंदिर प्रस्तावित किया था। कलयुग में श्रीमन शंकराचार्य ने इस मंदिर का जीर्णोद्धार किया था। आने वाली पीढ़ियां इस दिव्य ज्योतिर्लिंग का दर्शन ले, योग साधना की दिशा में अवश्य सिद्ध हो जाएगी। सद्गुरु पद चिन्ह प्रदान के पश्चात स्वामी वायु मार्ग से चारों शिष्यों को लेते हुए मानस सरोवर की दिशा में प्रस्थान करने लगे। केदारनाथ 21 वर्ष की तपस्या अनुष्ठान दिव्य कार्य के पश्चात स्वामी का कार्य मानस की दिशा में सुनिश्चित हुआ था। प्रातः ब्रह्म मुहूर्त पर केदारनाथ से प्रस्थान हुआ। सारी यात्रा बादलों के घने बादलों के माध्यम से हो रही थी। दिव्य शिखर का दर्शन हो रहा था। चारों शिष्य दिव्य सिद्धि से परिपूर्ण होने के कारण स्वामी के सत्संग से वायु मार्ग से मानस के पास आते गए, जिसमें प्रथम राक्षस तल के पश्चात मानस का स्थान स्वामी ने निर्देशित किया। जिस स्थान शिष्यगण तथा स्वामी मध्याह्न समय में आप पहुंचे थे, जिसकी कथा आने वाले गुरुवार विस्तार से कथन करेंगे। अभी हम